तो गाइस हम आपको दिखाने वाले हैं सूर्य कुंड। ये रहा सूर्य कुंड। ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, ना ही कुछ इसमें गहराई है, बस इसकी आकृति थोड़ी बहुत सूर्य की जैसी दिखती थी, इसलिए इसका नाम सूर्य कुंड रख दिया गया है। और इसकी कुछ भी खासियत नहीं है, खासियत बस इसकी थी नीचे वाले कुंड की, जिसमें बताया जाता है कि नाग नागिन से ऊपर जब पानी चला जाता है कुंड का, तब यहाँ पे प्रलय आ जाती है। लेकिन अभी तक तो ऐसा हुआ कुछ नहीं, तो अभी देखते हैं, अगर कुछ आगे होगा तब देखेंगे वो चीज़। तो अभी तक तो कुछ हुआ नहीं, तो देख लो एक बार व्यू यहाँ से, प्यारा व्यू आ रहा है। आपको पसंद आया होगा बहुत ज़्यादा, मेरे को लगता है ऐसा, लेकिन वो तो आप जानो। फिर भी देखो और